ये कोलिशन में जाना है हमने। यार आई थिंक हाँ यही जी होता है मोस्टली। आप लोग कोलिशन में होता है, हम लोग एलिजेंस में। होप है। Let's go boys. आई थिंक मुंडा गेम में पीछे ही इस था भैया ना में जब वो चोदने आता है। वाला है। कोई नहीं, ऐसे ही नहीं। ये तो उनका बोले थे होम ग्राउंड है। बोला था गिलास भी उनका होम ग्राउंड है ऐसे। मैं यहीं कहीं होगा कोने में। ओए वो नीचे है, नीचे लेफ्ट पे। हाँ जंगल के अंदर की आवाज़ आई है। ओके पास से चकूरे इधर आ जाओ। बासे मजे शकूर का है। बूम, मजे का बूम उधर चला। टीपी उधर चले जाओ। जल्दी बोल, जल्दी जल्दी इधर आओ। लास्ट गेम है यार, बहुत आ रही। हाँ लास्ट है यार, मैं नहीं जा रहा हूँ। बासित को आज नजर नहीं आ। अबे जब सुनाई नहीं दे रहा लेकिन नजर तो आ रहा होगा ना। अबे बात से इतना समझ नहीं आता करता क्या। हेडफोन्स में ही लगाता मानता नहीं। अब आएगा ये बासित को मारा था। अबे पत्थरों पे तुम यार नहीं यार, शिट यार। यार डबल बीम। भाई यहाँ पे नहीं चलेगी यार, यहाँ पे नहीं चलेगी। काज़म ऐसे नहीं बोलोगे, हरा देंगे फिर बोलोगे लैग हो रहा है। यार तुम लोगों के पास हमारा मजे का बूम है, इसलिए जीत रहे हो। ले जाओ ले जाओ जाओ यार। ले जाओ, मना थोड़ी ना करे, ले जाओ। वो भी आवाज नहीं आ रही। अबे वो गया था ना नीचे नीचे कोई। वो तो है भी नहीं लॉबी में। हाँ वो गया है। हाँ तो होल्ड करो पीछे, होल्ड करो लूसीफर। प्लान ना कर रहे हैं ये पे। आई थिंक प्लान कर रहा था ये पे, मैंने ले लिया। गेमर भी क्या कंप्लीट, क्या कंप्लीट। शिट यार। अबे एक स्पॉन में काज़म स्पॉन में ले लिया। इसकी तो मिली कर यार कर रहा था। सॉरी अम्मा, सॉरी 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 यार हो गए। सॉरी। यार ये कौन था पर यार। इट्स ओके यार, इट्स ओके। बहुत तेज हुआ है। नहीं लिया कर यार। अचानक से घुमा तो बंदा था। इट्स ओके यार, तो मार भी वापस था आ जाओ। वैसे दिखा था। नहीं नहीं अफसोस हुआ मुझे। ओए मिर्जा, मिर्जा भाई आपको बुला रहे हैं। अबे मिर्जा अभी उसने लोड आउट ही नहीं सेलेक्ट करा। वो कह रहा था कहीं जा रहा है ना वो नीचे। I'll cover back. हाँ नीचे नहीं बंदे हैं सामने। दो हैं सामने। हाँ चल बैक कर। नहीं यार मैं तो सारे दिन के लगी है मुझे। बॉम्ब देखो। ऊपर की स्किल को मार दिया। अरे यार मैं इसकी मिली करने वाला था फिर से। टायर की फिर से होने वाली थी। फादी तुमने क्या बनाई हुई है गोल्ड में, क्या है ये? MP7 बेकार। ये तो बोल रही उल्दी खेल लिया फिर उल्दी।
दर्जे का बूम यहीं पे है। हाँ वो मिडिल स्मोक कर दिया उन लोगों ने। दो थे बस बैग देखो। बस ले जा चढ़ जा तुम्हारी बिल्डिंग में शिराज अब नीचे से भाग के आ रहा है हमारे स्पॉन में। हमारे लिटरली नीचे आवाज़ आ रही है लिटरली लगा रहा हूँ पूरा। देख रहा हूँ कहाँ से आ रही है। होम ग्राउंड क्या हुआ? भाई किसी को लॉन्ग शॉट पड़ी है, कौन सा 85 का? मैं तो जिंदा हूँ अभी तो। मैं तो आपके बंदा मारे। उसी में खुश है। मुझे नहीं पड़ी भाई उसी में खुश है कि मैंने लॉन्गर शॉट लिया। सबकी अपने अपने खुशियाँ होती हैं, क्या किसी की खुशी छोटी नहीं होती बात। दरवाजा बंद कर दिया करो किसका यार। किसका है मेरा किसका है? है, दो बी पे, दो बी पे, एक ए के पीछे है। यार ये मरेगा। पहले क्यों देखा यार दो बंदे हैं बी पे एक प्लांट कर रहा है। आई मीन अबे प्लांट हमने प्लांट करना बोल रहा था। हूँ, प्लांट बोल रहा हूँ, वहाँ लेटा था। Both of them are there. यार हमारे 5 क्यों होगी? कौन निकला? तेज है बंदा चाहिए। मिर्जा नहीं खत्म करो किधर? हमारे पास आजा हरामी गांडू। क्या? वैसा चले जाना उनके पास बंदा नहीं है। बंदा कम हो गया जीतने का दिल कर रहा था यार पहली बार बता रहे। मैं क्लस्टर लगा रहा हूँ ये पे आते नहीं है वो पीछे लगाइए तो पीछे नहीं लगा। हाँ देखे अभी सामने सही है। अबे यार निकलो अभी एक है हमारा। एक और है पीछे ओ बर्निंग हाउस में। ये क्या है? यार मेरी लैग है। यार साकिब भाई इधर, साकिब भाई यहाँ पे। यार अगर साकिब भाई यहाँ पे आ जाए हम लोग जीत जाएंगे। हाथ से मार रहा था ये मुझे। अबे जनरल यार मेरी लैग हो रही है बहुत। यहाँ पे कैसे आ गया? जनरल जोड़ तो चला जाता लैग आउट हो गया तो वापस ज्वाइन किया तो आप रिलेशन में चले जाओ। जाने तो सबको जाना है। पर्सनल होना मेरा नहीं, मेरा पर्सनल करा हो। तुम्हारे लिए थोड़ी कुछ ना, बाकी भी तो बंदे हैं हमारे। मैं अपना गाड़ मरवा जब मैं बाकी भी अपना खोल रहा हूँ। आराम करो। एक और पास लगा हुआ राज वापस आते हैं। डायरेक्ट पीछे है। ए यार खत्म क्या? हुआ है। अबे। दिल धड़क रहा है मेरा। मैं क्या बचाऊं? हमारा दोस्त है। अबे यार चले गए आखिर क्या हुआ? रॉकेट लॉन्चर फेंका है उसने यार, क्या करूं? मैंने बोला सारे खत्म हो गए। स्मोक हो गया चिराग। कैन स्टिल सी है अबे मारना गोली तो चला शक्कर। अच्छा रहेगा चिराग पूरा अबे राइट पे था शिराज, राइट उसी राइट पे। हाँ राइट होता है चिराग पूरा यार अबे शिराज इतना कमबैक हो गया भाई। ये वापस तुम चवल मारने वाले ऐसे जीत रहे हैं लोग भाई। मिर्जा जीता जितवा रहा है।
मिर्जा और साकिब भाई जनरल जोर की वजह से जीत रहे नैना हैं। जोर ने लिया सबसे यार जनरल जोर थोड़ा 0 सा पे है। जल्दी बताता यार शान में वहाँ पे डबल जूम इन करना था मुझे अबे तो क्या सिंगल में, अबे तो गोली तो चला देता, भले सिंगल था। हमें डबल में करना था यार डबल क्रास इधर ही बैठते 2 मिनट, जरा चीजें आती है। काउंट करते हमारे कितनी साथ आ रही है। आया था वहाँ पर। तो सही है, दरवाजा खोल दे। ओए, लॉन्चर आ गया। बाजू के कान के पास से स्मोक गुजरा कर दिया है। फिर से। बम आया ओए यूएवी है ना शायद तेरे पास। हाँ अब क्यों चाहिए, अब मैं नहीं ले रहा, अब नहीं लेकर आओ। पहले जब मांगा था तो सब पर अबे हम लोग ने अपनी अपनी पर्सनल खोली हुई थी ना। तो मैं टीम का सोच रहा था, तुम अपना सोचो जाओ। गाड़ मारती। ऊपर से कहाँ से आया बे? तो बताओ तो यार ऊपर है बंदा यार। गाड़ मारती। ध्यान देख के इधर बहुत सारी जगह से खुला हुआ था दरवाजा, अंदर जा दरवाजा बंद कर दे और बैठ जा यहाँ पे। ये वहाँ अब नहीं आएगा ना वो। स्नाइप ना हो जाए तो वो स्नाइप ले ही इसको करना। तो ले। इसको तो गोली से ले। Nice. ये ये कहाँ अबे यार से मुझे दीवार के मार यार उसको यार। कमबैक आ गया। कम बैक हो रहा है। यार तुम लोग अभी चवले मार रहे हो, देख ही रहे हो। अभी इनकी बोलती बंद हो जाएगी जब हमारा सेक्स हो जाएगा। उनको क्या पता बेचो तब तो सीरियस खेल ले। कोशिश कर रहे। हम तो कोशिश कर रहे थे। तो ये भी खोल रहा हूँ। क्या हो रहा यार था? यूएवी नहीं खोली थी ना गांडू ने बैंक से। जब भी हार है हम लोग। मैं दिखा रहा था ना कि सेल्फिश खेलोगे तो यही होगा। ये था सही है उसका ठीक है। जैसी करनी वैसी बढ़नी, जैसे कॉम वैसे हम। मेरे पास कोई नहीं है, मैं बॉम्ब प्लांट कर रहा हूँ। लानत है मेरी टीम पर। तुम लेके गए हो ना। खिड़की में है एक बंदा। एक तो रुका। यार यार काफी ने बहुत मेरा कोशिश क्या की है? बचा लिया मैं तो खाली पर्रा खोल दिया। यार ये तो तुक्का है, ये मैंने किल पर्रा मारता। खोल दिया था जिसको पड़ी। अबे मार को मरने देता। अरमान ने बहुत बार बचाया है यार। हाँ लव यू। मैंने भी तुझे बचाया अरमान बहुत बार। बॉम्ब उठाओ पेंचर। मैंने क्या ठेका लिया हुआ है। क्या मतलब, अब डर रहे हो तुम बम उठाने से? मार के सब छोड़ के। और आप बोलो मार दिया मुझे बम। ये भी चाहिए क्या? जानबूझ के उठे नहीं उठाया था मैंने। मुझे पता था नहीं प्लाट कर सकता। यार तुम मार दिया बात। राउंड चाहिए तो। ओए आगे बेंडिंग हाउस से आ गया, हमारे स्पॉन से आ गया। यार तो ओए शक्ति। यार नेवर माइंड। ओ यार ये क्या कर रहे हो यार। कम बैक हो गया हो गया साथ हो चुका है खत्म हो गया, खत्म गेम जीत गया हमारे और लिए। नहीं कर यार। यार बात मिर्जा को सुनो वापस यार। भेजो लोड यार। हाशो तुम्हारी 14 किल्स के ऊपर लानत। ओए ओए बॉम्ब उठा, मैं मैं तो क्लस्टर क्या लगा रहा भी नहीं कर हूँ वहाँ रहा। पे। माला मारा बिल्डिंग पे मारता सही। डायरेक्ट बिल्डिंग पे मारता। फायदा क्या होता है सामने वाले अंदर खिड़की नहीं आ रहा। अबे तू मारना यार। अच्छा सबर तो कर, यार, 10 ये भी सेकंड लगते हैं करूँ? आने में है भाई। मार दे हाँ। अभी मार मारी। यूएवी भी खोल दिया मैंने, जाओ।
आज की वीडियो में आ रहे हैं। तीन किल आ गए कुछ। मार दे ना। देख रस्ते से मार गया सारे। दोनों नजर आ रहे हैं। क्या नहीं है अराउंड द कॉर्नर। भाग गया हाँ बे। बे यार ये पिचकारी किसने मारी आगे? कमबैक हो रहा है। बात तो क्या जला के मारा है यार। तो हवा में ही रह गया हमारा। इसका अबे इसको लगा था इसके बाद चाका होगा इसने। ये आजकल ये कर रहा है थर्माइट चिपका रहा है। चाका छोड़ दियो। सारा सामान खत्म हो गया है मेरे पास। सब कुछ तो अब उन्हें ओ भाई अबे उनका यूएवी सिराज पता चल रहा है यार दरवाजा खोलता है। बाहर एक बंदा है वहाँ। या अब वो फेंकेगा वो। एक था एक था। अबे यार वो एक उनके स्पॉन में था लिटरली टीवी। है ना मुस्लिम? यस या नो? कमबैक हो रहा है। चलो जीजी बॉयज। चलो यार। मैं नहीं मारा। कौन जा रहा है? जान भाग मैं गया। कौन जा रहा है? सिर्फ खलीफा जा रहा है। वो देख कौन जा रहा है? वेवेट खेलना? तो उसके नीचे भी देख लो। हम लोग तो हैं। सिर्फ शान जा रहा है ना। और लगा लो। हाँ सिर्फ शान जा रहा है। खैर ऑटो ऑटो साइन पे करके ले आओ। नहीं नहीं ऐसे खेलो कोई टेंशन नहीं। चलो ठीक है। कोई दूसरा आपका होम ग्राउंड है? दूसरा हमको जा भाई चला। लगा दूं शावर को। ओके मैं भी निकल। ओके मैं भी सारे निकल गए। तेरा कासिम शिराज क्या लगा रहा है? निकल गए भाई। सारे निकल गए। चल में कर क्या? रैंडम एक और वो सारे निकल गए। हमारे पास आ जाओ हम लाइव खेल रहे हैं। हमारे 6 कर दो मेरे एक को बुला लो किसी को कोई खेल। उमर को बुला लो ना। ऑनलाइन पता है ना दूसरी टीमों का पता। कोडर्स यार अब गेम हंसाओगे हो। यार एप्स की कैशे जो ना डिलीट करिए इतना तेज चल रहे हैं। आईफोन वाले तो कर भी नहीं सकते होंगे। कैशे क्या होता है? आईफोन वाले को नहीं कैश यार आईफोन में नहीं होती कैश वैश। अच्छा बोला तो तुम्हें शराज ऑनलाइन बैचलर्स नहीं करो। आईफोन रखता ही नहीं है कैशे। सही बात है। यही होता है जब घर पे डिग्री आती है तो। हमारी भी घर पे आई थी फास्ट आराम।
लेके गया था ऑनलाइन किया हराम पूरे 2 साल ऑनलाइन 2 साल कमीने में 2 सेमेस्टर 1 साल कोविड के 2 साल तुमने 2022 जी में रहे। हुआ था कोविड तुम्हारी हाँ, तो मैं ग्रेजुएशन graduate 2022 में 21 में ग्रेजुएट हुआ हूँ मैं दिसंबर में समर में बस तुम्हें 1 साल हो गया ग्रेजुएट हाँ स्प्रिंग मेरा लास्ट सेमेस्टर था 21 का और ऊपर Oh, you fucking kidding me, bro? कहाँ है